Hello friends, I am here in the joint way of power cable to 20 kV cable where that process of jointing is being carried out, and now with me Mr. Chandrapal, the expert of jointing system. He is basically chief jointer of X company. I am not going to take that name. चंद्रपाल जी, कैसा प्रोसेस होता है थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे जॉइंटिंग में, और कितने दिन लगते हैं थोड़ा सा ब्रीफ में बता दें। इसमें नॉर्मली 2 हफ्ते लेते हैं हम 6 जॉइंट बनाने में। अच्छा, 2 सर्किट कंप्लीट करने में। और क्या क्या प्रोसेस रहता है थोड़ा सा बताओ। अभी ये क्या चल रहा है, कौन सा? अभी हम टेपिंग कर रहे हैं, जॉइंट बॉडी हम इंस्टॉल कर चुके हैं। हाँ। उसके बाद हम टेपिंग कर रहे हैं। सबसे पहले क्या करते हैं? सबसे पहले हम केबल प्रिपरेशन करते हैं। केबल प्रिपरेशन में कितना टाइम लग जाता है? 1 दिन का काम है केबल प्रिपरेशन। अच्छा। उसके बाद फिर हम हीटिंग करते हैं, 12 घंटा हीटिंग करते हैं। हाँ। उसके बाद इंसुलेशन पुशबैक करते हैं। हाँ। उसके बाद हम उसको कंडक्टर को ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अच्छा। ओवरनाइट। ओके। फिर नेक्स्ट डे आकर हम पीलिंग करते हैं। हाँ। पीलिंग करते हैं, फिर सैंडिंग करते हैं, इंसुलेशन पॉलिशिंग करते हैं। अगर मैं एक जॉइंट की बात करूँ उसमें नहीं, हम 6 जॉइंट एक साथ लेके चलते हैं, तो आपके पास इतना मैन पावर रहता है? हाँ, मैन पावर रहता है। हम 4 से 6 मैन पावर, मतलब हमारी टीम होती है। हाँ। जो जॉइंटर्स की ये टीम लास्ट स्टेज है आपकी, ये जो चल रहा है? ये अभी टेपिंग है। इसके बाद अर्थिंग का काम होगा। अच्छा, अर्थिंग जो कोएक्सियल केबल का, कोएक्सियल केबल लगेगी। हाँ, जो लिंक बॉक्स में जाएगा, जो लिंक बॉक्स में कनेक्शन हो जाएगा उसका। अच्छा, तो ये एटमॉस्फेयर कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर क्यों रखते हैं, इसके थोड़ा बताएं। ये कूलिंग करने का पर्पस? ये हमारी जो टेप है ना, टेप से है हमारी जो जॉइंट बॉडी है, एक सर्टेन टेम्परेचर से हम ज्यादा उसको रख नहीं सकते हैं। अच्छा। नहीं तो इनकी क्वालिटी खराब हो जाएगी। ओके। और डस्ट का भी रोल रहता है? डस्ट का भी रोल रहता है। और इसको एरिया को डिह्यूमिडिफाई करने के लिए भी इसकी जरूरत पड़ती है, ताकि ह्यूमिडिटी ना हो अंदर। तो एसी लगाने से इसका फायदा होता है। फिर हमें 24। तो आप लोगों की कोई स्पेसिफिक ट्रेनिंग होती है? नहीं, हम लोग ट्रेनिंग लेकर आए स्विट्जरलैंड से। अच्छा, ठीक है। मैं कंपनी का नाम डिस्कस नहीं करूंगा इसमें। हाँ। बिल्कुल भी ठीक है। कंपनी स्विस कंपनी है ना। हाँ, कोई बात नहीं, जो भी है। और कुछ स्पेसिफिक आपको प्रिकॉशंस लेनी होती है इस प्रिकॉशंस? वही क्या बोलते हैं, ह्यूमिडिटी ना हो, मॉइस्चर ना हो और डस्ट ना हो। नॉर्मली ये प्रिकॉशंस होती है। और ये आपने हैंग करके रखना पड़ता है? हाँ, ये हैंग करना पड़ता है ना, क्योंकि काम करने के लिए एक सर्टेन लेवल पे काम करना है। हाँ, नीचे रख के कर नहीं सकते। चलिए, थैंक यू एवरीवन। थैंक यू चंद्रपाल जी।